33वां जबूर सिताइश का नगमा। ऐ सादिको, खुदावंद में शादमान रहो, हम्द करना रास्तबाजों को जेबा है, सितार के साथ खुदावंद का शुक्र करो, दस्तार की बरबत के साथ उसकी सिताइश करो, उसके लिए नया गीत गाओ, बुलंद आवाज के साथ अच्छी तरह बजाओ, क्योंकि खुदावंद का कलाम रास्त है और उसके सब काम बावफा हैं। वो सदाकत और इंसाफ को पसंद करता है। जमीन खुदावंद की शफकत से मामूर है, आसमान खुदावंद के कलाम से, और उसका सारा लश्कर उसके मुंह के दम से बना। वो समुंदर का पानी तोदे की मानिंद जमा करता है, वो गहरे समुंदरों को मखजनों में रखता है। सारी जमीन खुदावंद से डरे, जहान के सब बाशिंदे उसका खौफ रखें, क्योंकि उसने फरमाया और हो गया, उसने हुक्म दिया और वाक़े हुआ। खुदावंद कौमों की मशवरत को बातिल कर देता है, वो उम्मतों के मंसूबों को नाचीज बना देता है। खुदावंद की मसलहत अबद तक कायम रहेगी और उसके दिल के ख्याल नसल दर नसल। मुबारक है वो कौम जिसका खुदा खुदावंद है, और वो उम्मत जिसको उसने अपनी ही मीरास के लिए बरगुजीदा किया। खुदावंद आसमान पर से देखता है, सब बनी आदम पर उसकी निगाह है, अपनी सुकूनत गाह से वो जमीन के सब बाशिंदों को देखता है। वही है जो उन सब के दिलों को बनाता और उनके सब कामों का ख्याल रखता है। किसी बादशाह को फौज की कसरत ना बचाएगी, और किसी जबरदस्त आदमी को उसकी बड़ी ताकत रिहाई ना देगी। बच निकलने के लिए घोड़ा बेकार है, वो अपनी शहजोरी से किसी को ना बचाएगा। देखो, खुदावंद की निगाह उन पर है जो उससे डरते हैं, जो उसकी शफकत के उम्मीदवार हैं, ताकि उनकी जान मौत से बचाए और कहत में उनको जीता रखे। हमारी जान को खुदावंद की आस है, वही हमारी कुमक और हमारी सिपर है। हमारा दिल उसमें शादमान रहेगा, क्योंकि हमने उसके पाक नाम पर तवक्कुल किया है। ऐ खुदावंद, जैसी तुझ पर हमारी आस है, वैसी ही तेरी रहमत हम पर हो।